नमस्कार, शिशु वर्ल्ड में आपका स्वागत है। मैं हूँ प्रिया और आज हम बात करेंगे शिशुओं में सर्दी खांसी को दूर करने के लिए कुछ इफ़ेक्टिव होम रेमेडीज़ की। सबसे पहली रेमेडी जिसके बारे में हम बात करेंगे वो है मस्टर्ड ऑयल मसाज। सरसों के तेल में बहुत सारे ऐसे गुण होते हैं जिनसे सर्दी खांसी दूर हो सकती है। तो आप 100 ग्राम तेल ले लीजिए और उसमें 8 से 10 लहसुन की कलियां रफली काट के डाल दीजिए और गरम कर लीजिए जब तक कि लहसुन बिल्कुल जल ना जाए। उसके बाद इसको छान कर ठंडा कर लीजिए और हल्के गुनगुने तेल से बच्चे की छाती, पीठ, हाथ पैर सब जगह मालिश कीजिए। उसके बाद गर्म पानी से नहला दीजिए। ये बहुत ही इफ़ेक्टिव और गुणकारी रेमेडी है और बरसों बरस से लोग यूज़ करते हैं इसे। सेकेंड है ब्रेस्ट फीडिंग। जैसे कि बाकी सब बीमारियां होती हैं, सर्दी खांसी के लिए भी सबसे अच्छी चीज़ जो है वो है ब्रेस्ट मिल्क या माँ का दूध। माँ के बॉडी से जो भी एंटीबॉडीज़ होती हैं वो बच्चे के शरीर में जाती हैं और उसको सर्दी खांसी से लड़ने के लिए ताकत देती हैं, इम्यूनिटी इम्प्रूव करती हैं। जब शिशुओं को सर्दी खांसी होती है तो अक्सर उनकी नाक कंजस्टेड हो जाती है और वो ब्लो भी नहीं कर सकते। ऐसे में आप मार्केट में हमें सलाइन ड्रॉप्स मिलती हैं, आप थोड़ा सा उनकी नाक में डाल दीजिए। इससे म्यूकस लूज हो जाएगा और उसके बाद में एक नेसल एस्पिरेटर की सहायता से हम उसको बाहर निकाल सकते हैं और उनको आराम मिल सकता है। मिस्ट वेपोराइजर या ह्यूमिडिफायर, क्योंकि स्टीम बहुत गर्म होती है और छोटे बच्चों को उससे तकलीफ हो सकती है, तो ये ठंडा वेपोराइजर होता है जिससे आपके आसपास का जो एटमॉस्फेयर है वो मॉइस्ट हो जाएगा और बच्चे को सांस लेने में आसानी होगी। उसके बाद जो बहुत ज़रूरी चीज़ है वो ये है कि बच्चे को आप देख कर कपड़े पहनाएं। आसपास का मौसम कैसा है ये हम सभी करते हैं, पर हमें देखना चाहिए कि अंडर ड्रेस भी ना हो और ओवर ड्रेस भी ना हो बच्चे। उसके बाद जब बच्चे 6 महीने से ऊपर हो जाते हैं तो आप चाहें तो उन्हें ये तुलसी का पानी दे सकते हैं। आधा लीटर पानी में 5-6 तुलसी की पत्ती डाल दीजिए तोड़ के और उनको हल्की आंच पे पकने दीजिए जब तक कि पानी आधा ना हो जाए। उसके बाद ठंडा करके थोड़ा थोड़ा करके सारे दिन ये बच्चे को आप दे सकते हैं। बहुत ही अच्छा है सर्दी खांसी के लिए और जनरली इम्यूनिटी के लिए भी। स्टीम इन्हेलेशन जैसे हमने पहले बात की, इससे बच्चों को सर्दी खांसी में बहुत आराम मिल सकता है। आप चाहे तो एक बाथरूम के अंदर भी स्टीम और मॉइस्ट वातावरण बना के उसमें बच्चे को लेके कुछ देर जा सकते हैं। अजवाइन की पोटली या कैरम सीड्स, थोड़ी सी अजवाइन को आप तवे के ऊपर रख दीजिए और हल्का सा भून लीजिए जब तक महक ना आने लगे। ये जो धुआं है ये बड़े बच्चे डायरेक्टली भी ले सकते हैं, लेकिन छोटे बच्चों के लिए, शिशुओं के लिए इसको एक मलमल के कपड़े में बांध के उनकी तकिए के पास जब वो सो रहे हो आप थोड़ी देर के लिए रख सकते हैं। इससे ज़रूर उनको सांस लेने में आसानी होगी। तो आशा है ये जो रेमेडीज़ हैं ये आपको यूज़फुल लगी होंगी। अगर आपके कोई क्वेश्चंस हैं इनके बारे में तो ज़रूर हमें कमेंट करके बताइए और वीडियो को लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कीजिए हमारे चैनल को। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। हम आपसे बहुत जल्दी फिर से मिलेंगे।